क्रिकेट के चहितों, दोस्तों और बुजुर्गों, हम सारे खिलाड़ियों की तरफ से संजय मांजरेकर का नमस्कार। आप सब तो जानते ही हो, क्रिकेट और संगीत हमेशा साथ साथ चले हैं। गेंदबाज जब रनअप लेता है तो उसकी छपछप में संगीत होता है, बल्ले से घुमाई हुई गेंद में भी मस्ती भरा संगीत होता है, और संगीत में भी तो तरह तरह के स्ट्रोक्स होते हैं ना। कहते हैं कुछ पाने के लिए कुछ देना पड़ता है, और आपकी शुभकामनाएं पाने के लिए मैं मेरे साथी खिलाड़ियों के चहीते गीत गाकर आपके घर दाखिल हुआ हूं। ये मेरी एक सीधी सादी कोशिश है और उम्मीद है कि आप मेरे इस प्रयास को सराहेंगे। सबसे पहले आपके लिए पेश है मेरा चहीता गीत। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। सुबह को जब हम नींद से जागे आँख तुम्ही से चार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। चाहे कहो इसे मेरी मोहब्बत, चाहे हंसी में उड़ा दो, ये क्या हुआ मुझे मुझको खबर नहीं, हो सके तुम भी बता दो। चाहे कहो इसे मेरी मोहब्बत, चाहे हंसी में उड़ा दो, ये क्या हुआ मुझे मुझको खबर नहीं, हो सके तुम ही बता दो। तुमने कदम जो रखा जमीन पर सीने में क्यों झनकार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। यूं तो हसीनों के महजबीनों के होते हैं रोज नजारे, पर उन्हें देख के देखा है जब तुम्हें तुम लगे और भी प्यारे। यूं तो हसीनों के महजबीनों के होते हैं रोज नजारे, पर उन्हें देख के देखा है जब तुम्हें तुम लगे और भी प्यारे। बाहों में ले लूं ऐसी तमन्ना एक नहीं कई बार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। सुबह को जब हम नींद से जागे आँख तुम्ही से चार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई, और गले का हार हुई। सबसे पहले देखते हैं हमारे बहुत ही कामयाब खिलाड़ी और मेरे पुराने दोस्त मोहम्मद अजहरुद्दीन की क्या पसंद है। मेरे तो दो ही फेवरेट सिंगर है, एक मुकेश है और एक मोहम्मद रफ़ी है। दोनों का अलग अलग स्टाइल है। मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ इतनी अच्छी है और आई मीन ही इज़ टोटली डिफरेंट फ्रॉम अदर्स। और मुकेश साहब तो अपने जो गमज़दा जो गाने होते हैं वो बहुत अच्छा गाते थे, तो इसलिए वो भी, क्योंकि आजकल के गाने कभी लाइक नहीं करता हूं, क्योंकि मैं पुराने ही गाने पसंद करता हूं। 89 में मैं काफ़ी बैड पैस के थ्रू जा रहा था, तो पता नहीं किसी ने मेरे को एक कैसेट दिया था और उसमें एक गाना था इसी राह में इसी मोड़ पर कहीं चलने देना छोड़कर, तो वो गाना मैं काफ़ी सुनता था। क्योंकि बाद वक्त ऐसा होता था कि मैं जाता था और स्कोर नहीं होता था, तो रूम में आके वही गाना सुनता था।
हाँ हम लोग जब भी हम पार्टीज में दावतों में जाते थे तो संजय को बोलते थे चलो भाई संजय अब गाना तो गाना चाहिए, और हम मेक श्योर करते थे कि वो ऑर्गेनाइजर्स को बोलते थे कि हाँ संजय अच्छा गाता है, तो वो लोग भी काफ़ी फोर्स करते थे, बट एंड में जो हमारा जो प्रेशर उसके ऊपर पड़ता था सब लोग जब बोलते थे तो एंड में शकम हो जाता था और गाना शुरू करते थे। इसी अजहर के प्रेशर को फिर एक बार सकम होते हुए मैं जो आपको गाना सुनाने जा रहा हूँ वो मैंने अजहर को बहुत बार ड्रेसिंग रूम में गाते हुए सुना है, और कभी-कभी मेरे कानों में भी आके वो ये गाना सुनाते हैं। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, सूरज को धरती तरसे, धरती को चंद्रमा, धरती को चंद्रमा, पानी में सीप जैसे प्यासी हर आत्मा, प्यासी हर आत्मा हो मितवारे, पानी में सीप जैसे प्यासी हर आत्मा। बूंद छुपी किस बादल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, अनजाने होठों पर क्यों पहचाने गीत है, पहचाने गीत है। कल तक जो बेगाने थे जन्मों के मीत है, जन्मों के मीत है हो मितवारे, कल तक जो बेगाने थे जन्मों के मीत है। क्या होगा कौन से पल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, अब देखते हैं हमारे भारत के जेन्युइन फास्ट बॉलर जवागल श्रीनाथ की चॉइस फास्ट गाने हैं या नहीं। मेरा फेवरेट सिंगर है किशोर कुमार, ही इज द बेस्ट सिंगर। ही इज पास्ट बट स्टिल ही इज द बेस्ट। रुको जाना नहीं है, ये दिस द बेस्ट सॉन्ग एक्चुअली फॉर मी, एंड आई लाइक दैट सॉन्ग एंड आई लिसन टू दैट सॉन्ग वेरी ऑफ्टन। मैं बचपन से सुना था ये गाना, स्कूल ट्रिप में गाया था वो टाइम में ये गाना सुना माय। सो एक्चुअली दिस हैज़ ए बिग इम्पैक्ट इन माय माइंड एंड दिस डेफिनेटली मेक मी गो बैक टू माय चाइल्डहुड डेज एंड बैक टू माय स्कूल सॉर्ट ऑफ थिंग। सो दैट्स व्हाई आई लाइक दिस सॉन्ग ए लॉट। दिस इज़ ए सॉर्ट ऑफ मोटिवेशन एंड वेन एवर यू आर नॉट डूइंग वेल सॉर्ट ऑफ थिंग, एंड द मीनिंग इटसेल्फ सेज़ डोंट स्टॉप व्हेन यू लूज।
जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बाहर के, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बाहर के। जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बाहर के। ओ राही देखे, तू तो चला था सपने ही लेके, कोई नहीं तो तेरे अपने हैं सपने ये प्यार के। कांटों पे चल के मिलेंगे साए बाहर के। ओ राही ओ राही दोस्तों, कैसेट की फर्स्ट इनिंग्स अब ख़त्म होने जा रही है और हम देखते हैं कि अनिल कुंबले, जिन्होंने खुद ऐसी बहुत इनिंग्स अपने बॉलिंग से ख़त्म की है, उनको चलते चलते ये गाना इतना क्यों पसंद है। लिरिक्स इज़ वेरी वेरी गुड एंड आई थिंक इट्स वेरी मेलोडियस एंड आई जस्ट लाइक द सॉन्ग। आई लाइक वेरी स्लो नंबर्स एंड गुड लिरिक्स एंड आई थिंक किशोर कुमार इज one singer whose songs are like that. चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना,
कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। रोते हंसते बस यूं ही तुम गुनगुनाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। प्यार करते करते हम तुम कहीं खो जाएंगे, इन ही बहारों के आंचल में थक के सो जाएंगे। प्यार करते करते हम तुम कहीं खो जाएंगे, इन ही बहारों के चल में थक के सो जाएंगे। सपनों को फिर भी तुम यूं ही सजाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। बीच राह में दिल बर बिछड़ जाए कहीं हम मगर, और सुनी सी लगे तुम्हें जीवन की ये डगर। बीच राह में दिल बर बिछड़ जाए कहीं हम मगर, और सुनी सी लगे तुम्हें जीवन की ये डगर। हम लौट आएंगे तुम यूं ही बुलाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। रोते हंसते बस यूं ही तुम गुनगुनाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना।